छोटे बच्चों के जब सर्दी खांसी जुकाम बुखार हो जाता है तो हमें उनको ज्यादा मेडिसिन नहीं देनी चाहिए। जो पुराने लोग थे वो छोटे बच्चों को बहुत कम दवाइयां देते थे, उसके लिए मैं आपको घर में बहुत अच्छा ट्रीटमेंट बता रही हूँ। ये हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक, लंग्स से लेके पूरा गले तक ये जो आ गया, यहाँ पे आपने अदरक लेना, अदरक घिस के उसका रस निकाल के अदरक के रस से यहाँ से मसाज करनी है बच्चे को। यहाँ मसाज करने के बाद ऐसे आपने ब्लैक मार्कर लेके राइट हैंड की स्मॉल फिंगर के नीचे वाले जॉइंट पे इसका इस तरीके से रिंग बना देनी है बच्चे के। ये हमारा पूरा लंग्स में जो उसके कंजक्शन हो रही थी, खर खर की आवाज आ रही थी, जब से लंग्स से कफ निकल नहीं रहता, सारा धीरे धीरे 2-3 दिन में बच्चा नॉर्मल हो जाएगा।